हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल बेबी मम्मी हेल्प। मैं मीका आपका अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। ये चैनल उन पेरेंट्स के लिए है जो अपने बच्चे से रिलेटेड हर बात को जानना चाहते हैं। आज का ये वीडियो मैं लेकर आई हूँ बच्चों में होने वाली बहुत ही सामान्य प्रॉब्लम जो है सर्दी, खांसी और बुखार। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही मौसम बदलता है, सर्दी से गर्मी आए या गर्मी से सर्दी आए, छोटे बच्चों को सर्दी, खांसी और जुकाम की समस्या बहुत अधिक हो जाती है। ये समस्या कभी कभी बहुत अधिक बढ़ जाती है और बच्चों को थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। जिन बच्चों की इम्यूनिटी पावर थोड़ी वीक होती है, उन बच्चों को सर्दी खांसी होने की समस्या थोड़ा ज्यादा होती है। तो सर्दी खांसी होने पर हम बार बार बच्चे को लेकर डॉक्टर के पास नहीं भागते हैं, तो हम कोशिश करते हैं कि ऐसे कौन से घरेलू उपाय हैं जिनको करने से हमारे बच्चे में होने वाली सर्दी खांसी की समस्या को हम समाप्त कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, सर्दी खांसी एक ऐसी समस्या है जिसका आप घरेलू उपचार कर सकते हैं। लेकिन मैं आपसे कहना चाहूंगी, जब आपके बच्चे की तबीयत अगर थोड़ी सी ज्यादा खराब हो जाए या आपको दिखे कि बच्चे का जो बलगम है, बच्चे के बलगम जम जाता है, तो अगर बलगम किसी और कलर का निकल रहा है तो आप बच्चे को डॉक्टर के पास जरूर लेकर जाएं। अगर बच्चे को तेज फीवर हो रहा है तो बच्चे को डॉक्टर के पास लेकर जाएं। ऐसी किसी भी कंडीशन में कोई भी घरेलू उपाय करने की कोशिश ना करें। चलिए दोस्तों, उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का अपडेट भी मिलता रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जब बच्चा छोटा होता है तो उसको सर्दी खांसी की समस्या बहुत अधिक हो जाती है। सर्दी खांसी होना मौसम में बदलाव के कारण या फिर संक्रमण के कारण भी हो जाता है। तो छोटे बच्चों में ये बहुत अधिक होती है, उनको ये बहुत जल्दी जल्दी हो जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, जब बच्चों को खांसी हो जाती है तो उनके यहाँ पर बलगम जम जाता है, जिससे खड़ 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 की आवाज आती है। इससे बच्चे को बहुत अधिक परेशानी होती है। तो इसके कौन से ऐसे घरेलू उपाय हैं जो आप बच्चे पर अप्लाई कर सकते हैं? सबसे पहले दोस्तों, अगर सर्दी का मौसम है और बच्चे को बलगम छाती में जम गया है तो आप क्या कर सकते हैं, आप बच्चे को थोड़ी सी गर्म चीजें दे सकते हैं। जो 6 महीने से बड़े बच्चे हैं उनको आप अजवाइन का पानी भी दे सकते हैं। आप 1 कप पानी लीजिए, उसमें आधा चम्मच अजवाइन डालिए और उसको अच्छे से पकने दीजिए। जब ये पककर आधा रह जाए तब इसको छान लीजिए और थोड़ा सा ठंडा हो जाने दीजिए। इसके बाद आप बच्चे को अगर सिपर देती हैं तो सिपर में डाल दीजिए, बच्चा थोड़ा थोड़ा इसको पी लेगा, या फिर आप चम्मच से भी 2-3 चम्मच एक बारी में बच्चे को पिला सकती हैं। अजवाइन का पानी देने से बच्चे के शरीर में गर्मी रहती है और बच्चे को जो बलगम जम जाता है वो धीरे धीरे कटना स्टार्ट हो जाता है। इसके अलावा अगर आप अजवाइन का पानी नहीं दे पा रहे हैं तो आप लौंग का पानी भी बच्चे को दे सकते हैं। आप इसी तरीके से लौंग का पानी बनाइए और बच्चे को दे दीजिए। और 6 महीने से छोटा बच्चा अगर आपका है तो आप 1 चम्मच शहद लीजिए, उसको हल्का सा गर्म कीजिए, बहुत ही हल्का सा आपको उसको गर्म करना है। और आप इसमें तुलसी के पत्तों का रस और अदरक का रस थोड़ी थोड़ी मात्रा में मिलाइए। 3 से 4 तुलसी के पत्ते लीजिए और एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा लीजिए, उसमें से अदरक का रस निकाल लीजिए कद्दूकस करके, और उस तीनों चीजों को मिक्स कर लीजिए। इसके बाद जो शिशु बहुत ही छोटे होते हैं उनको आप थोड़ा थोड़ा सा उंगली से चटा दीजिए। इससे बच्चे को बहुत ही आराम होगा और बच्चे के जितना भी कफ जम जाता है वो निकल जाएगा। नवजात शिशु के लिए तो माँ का दूध ही एक एंटीबायोटिक की तरह काम करता है और यही एक उनके लिए बहुत ही अच्छी दवाई होती है। लेकिन इसके अलावा आप इन सब घरेलू उपाय का उपयोग भी कर सकते हैं। और इसके अलावा एक और उपाय है दोस्तों जो बलगम को काटने में बहुत ही फायदेमंद है, वो है हल्दी। हल्दी में एंटीबायोटिक गुण होते हैं जो किसी भी रोग को, घाव को भरने के काम आती है। अगर आपका बच्चा बॉटल से फीड करता है, बॉटल से दूध पीता है, तो आप 1 चुटकी हल्दी बच्चे के दूध में मिला दीजिए। इससे बच्चे के शरीर में गर्मी बनी रहेगी और हल्दी कफ को काटने में बहुत ही फायदेमंद है। तो आप बच्चे को दूध में हल्दी डाल दीजिए और वो भी दूध आप उसको पिला सकते हैं। इससे भी बच्चे की खांसी ठीक होने में बहुत ही मदद मिलेगी। हल्दी वैसे भी बच्चों के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। अगर आपका बच्चा हल्दी का दूध पी लेता है तो ये उसके लिए और भी फायदेमंद होगा। ये तो हमने बात की दोस्तों खांसी होने के कारण बच्चे के सीने में जो कफ जम जाता है, आप उसको कैसे काट सकते हैं। अब हम बात करते हैं जुकाम होने पर। जब बच्चे को बहुत ज्यादा जुकाम हो जाता है तो उसका नाक बंद हो जाती है और उसके सीने में कफ जम जाता है।
तो नाक बंद होने पर बच्चा रात में नहीं सो पाता है, उसको सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। आप देखते हैं कि रात रात भर बच्चा जागा रहता है। तो नाक बंद होने पर आप क्या क्या घरेलू उपाय कर सकते हैं। जब मेरा बेटा छोटा था तो उसको कफ की समस्या बहुत अधिक हो जाती थी। ऐसे में बच्चे रात रात भर नहीं सो पाते, उनको बहुत ही परेशानी होती है। सबसे पहले आप ध्यान दें कि बच्चे को आप जब भी पानी पीने के लिए दें तो आप उसको गुनगुना पानी ही दें। अगर गर्मी के मौसम में बच्चे को कफ की प्रॉब्लम होती है तो ये चीजें बहुत ही लिमिटेड करें और एसी पंखे को ना चलाएं। बच्चे को कफ की समस्या होने पर आप बच्चे को हमेशा गुनगुना पानी दें। इसके अलावा बच्चे की नाक बंद होने पर बच्चे को आप भाप भी दे सकते हैं। अगर आपका बच्चा छोटा है तो आप एक भिगोनी छोटा सा बर्तन में पानी गर्म कीजिए, उसमें थोड़ा सा विक्स के कैप्सूल आते हैं बच्चों के लिए, आप वो ऐड कीजिए और एक टॉवल को ढक लीजिए और बच्चे को लेकर बैठ जाइए। बच्चे को एक बारी में 2 से 3 मिनट भाप दीजिए। इससे बच्चे के सीने में जमी हुई कफ और बंद नाक में बहुत ही आराम होगा। ये बहुत ही कारगर नुस्खा है, आप इसको जरूर अपनाएं। बच्चे को भाप देने से बच्चे के ये जो सब नाक बंद होना, कफ जम जाना, इन सभी चीजों में बहुत ही आराम मिलता है। इसके अलावा आप नोजल ड्रॉप भी बच्चे के नोज में डाल सकते हैं। अगर बच्चे की नाक बिल्कुल बंद है, बच्चे को सांस लेने में बहुत दिक्कत हो रही है, तो आप नोजल ड्रॉप लीजिए, अपनी किसी भी डॉक्टर से आप लिखवा सकते हैं और 2-2 बूंद, एक बार इस नाक में और एक बार इधर की साइड, बच्चे के 2-2 बूंद डालिए और अच्छे से इस तरीके से आप बच्चे की नोज को कीजिए। इससे नोजल ड्रॉप बच्चे की नाक में अंदर तक चली जाएगी और जो कफ जमा रहता है बच्चे का, उसको ये धीरे धीरे काट देती है। इससे भी बच्चे की नाक खुल जाती है और बच्चे को बहुत आराम मिलता है। नोजल ड्रॉप को आप दिन में 3 बार कम से कम डालिए। अगर आपको बाजार में नोजल ड्रॉप नहीं मिली है या फिर कुछ प्रॉब्लम है, आप नहीं ला पा रहे हैं, तो आप फिल्टर किया हुआ पानी, उबाला हुआ पानी लें, उसको हल्का सा ठंडा कर लें और उसमें कम से कम आपको 8 से 10 चम्मच पानी लेना है और उसमें आधा चम्मच नमक ऐड कर दें। आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसको आप स्टोर नहीं कर सकते क्योंकि इस पानी में बैक्टीरिया पनपने के चांसेस ज्यादा होते हैं। तो आप कोशिश करें, अगर आपको नहीं मिल रहा है तब आप इसका इस्तेमाल करें, अदरवाइज आप बाजार से नोजल ड्रॉप लीजिए और उसका इस्तेमाल कीजिए। वो बच्चे के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। इसके अलावा आप एक और घरेलू उपाय कर सकते हैं। सरसों का तेल तासीर में गर्म माना जाता है, तो सर्दी में सरसों का तेल बहुत ही अच्छा रहता है बच्चों के लिए और गर्मी में जुकाम की प्रॉब्लम होने पर भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सरसों के तेल में नमक डालकर आप अच्छे से पका लीजिए और इसको गुनगुना होने तक आप ठंडा कीजिए। जब ये गुनगुना बचे तो बच्चे के सीने पर अच्छे से हाथ से इसकी मसाज कर दीजिए। ये भी कफ काटने में बहुत ही फायदेमंद है। अगर गर्मी में आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो बच्चे को किसी भी दुपट्टे से अच्छे से यहाँ से कवर कर दीजिए, जिससे कि ऑयल की जो गर्मी है वो बच्चे के अंदर जा सके और कफ पिघल कर निकल जाए। छोटे बच्चे में कफ हमेशा पोटी के रास्ते से अच्छे से निकल जाता है। जब बच्चे का कफ कटता है इन सब चीजों से, इन घरेलू उपाय से, तो बच्चा जब पोटी जाता है, जब फ्रेश होता है तो सारा कफ निकल जाता है। इससे बच्चे को बहुत ही आराम मिलता है। एक चीज का हमेशा ध्यान रखें कि बच्चे को हमेशा हाइड्रेट रखें। जितना बच्चा टॉयलेट जाता है, बच्चा फ्रेश होता है, तो बच्चे के शरीर से गर्मी निकलती है। इसके कारण होने वाली हरारत बच्चे को हो जाती है, उसको फीवर सा लगने लगता है, उसमें भी बच्चे को बहुत ज्यादा आराम मिलता है। तो इस चीज का भी आप ध्यान रखें। बहुत लोग क्वेश्चन करते हैं कि गर्मी के दिनों में पंखा और कूलर या एसी चलता है तो हम बच्चे को कैसे विक्स वेपोरब लगाएं, ऑयल कैसे लगा सकते हैं गर्म। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, ये सब चीजें आप इस्तेमाल कीजिए। अगर आप ऑयल लगा रहे हैं तो बच्चे के यहाँ पर दुपट्टा बांध दीजिए, उसके बाद आप टी-शर्ट वगैरह कुछ भी बच्चे को पहना सकते हैं। इससे बच्चे को हवा नहीं लगेगी। और कोशिश करें कि एसी को ना चलाएं और थोड़ा मंदा ही पंखा चलाएं, क्योंकि अगर आप हाई फैन चलाएंगे, एसी चलाएंगे तो बच्चे को इसका असर नहीं होगा और उसको और प्रॉब्लम हो सकती है। खांसी जुकाम होने पर आप विक्स वेपोरब का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको केवल उसको बच्चे की नेक पर, चेस्ट पर और केवल उसके पैरों पर लगाना है। बच्चे की नाक पर कभी भी विक्स मत लगाइए, इससे बच्चे को नोज ब्लॉक होने की दिक्कत हो सकती है। तो इस चीज का भी आपको हमेशा बहुत अधिक ध्यान रखना है। तो बच्चे के सीने में जमे हुए कफ के लिए, बच्चे की नाक बंद होने के लिए ये मैंने आपको कुछ घरेलू उपाय बताए हैं। इसके अलावा छोटे बच्चे, नवजात शिशु जो होते हैं, उनको हम पानी नहीं देते हैं, तो बच्चे को माँ का दूध समय समय पर पिलाते रहें, जिससे कि बच्चा अंदर से हाइड्रेट रहे और उसको ठीक होने में मदद मिले।
और कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं जो आपको हमेशा अपने पास रखनी चाहिए। बच्चे की विक्स, बच्चे के लिए नोजल ड्रॉप, ये सब चीज़ें आप अपने पास रखें और रात के समय कोशिश करें कि सब चीज़ें आपके आसपास होनी चाहिए, क्योंकि रात के समय बच्चे को ज़्यादा परेशानी होती है नाक बंद होने की, क्योंकि बच्चा एक ही पोजीशन में लेटा रहता है तो बच्चे को सांस लेने में बहुत अधिक परेशानी होती है। रात में बच्चे की अधिक केयर करें और ध्यान दें कहीं बच्चे की नाक बंद तो नहीं हो रही है, तो उस चीज़ का भी अधिक ध्यान दें। तो सर्दी, खांसी और जुकाम से रिलेटेड ये कुछ हमारे घरेलू उपाय थे जो आप 6 महीने से छोटे और 6 महीने से बड़े बच्चों पर अप्लाई कर सकते हैं। कुछ उपाय ऐसे हैं जो आप एक वयस्क पर भी अप्लाई कर सकते हैं, सभी के लिए बहुत ही फायदेमंद है। सर्दी खांसी की समस्या बच्चों को जब भी होती है तो उसके लक्षण पहले से ही दिखने लगते हैं, तो बच्चे को सर्दी खांसी के लक्षण होने पर ही आप उसका घरेलू उपाय शुरू कर दें, जिससे कि ये प्रॉब्लम बच्चे में बहुत अधिक ना बढ़ पाए और बच्चे को परेशानी ना हो। तो इन चीजों का इस्तेमाल करके आप बच्चे को में होने वाली सर्दी की प्रॉब्लम को आसानी से बचा सकते हैं। तो बच्चे को हल्दी का दूध भी जरूर दें, लेकिन गर्मी के मौसम में अगर बच्चे को सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या हो गई है और बच्चे को आप हल्दी का दूध दे रहे हैं तो दिन में केवल एक ही बार दें, क्योंकि हल्दी तासीर में बहुत गर्म होती है। तो अगर आप बच्चे को बार बार हल्दी का ही दूध देंगे तो इससे बच्चे के शरीर में गर्मी हो जाएगी और दानों की प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो केवल एक ही बार बच्चे को हल्दी का दूध दें, ये बहुत ही फायदेमंद होता है। तो दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक था। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिए, जिससे कि आपको मेरे आने वाले वीडियोस का अपडेट भी मिलता रहे। थैंक यू फॉर वॉचिंग बेबी मम्मी हेल्प। नमस्कार।